जंगल के बीच रहस्यमय आवाज गूंज रही थी। हर जानवर डर गया था। लोमड़ी भी डर गई थी, लेकिन उसके मन में एक सवाल था, ये आवाज आखिर है क्या? डर के बावजूद उसने हिम्मत दिखाई और आवाज की दिशा में बढ़ चली। और जब वो वहां पहुंची तो देखा, कोई राक्षस नहीं, बस एक खाली ड्रम हवा से टकरा रहा था। लोमड़ी हंस पड़ी। जिस चीज में अंदर कुछ नहीं होता, वही सबसे ज्यादा शोर मचाती है। सच्ची ताकत हमेशा शांत रहती है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।